अरे मैं सारी मूली काट लेता हूँ जल्दी से, क्योंकि मुझे इसके बाद बाजार भी जाना है। अरे बुड्ढे, तेरे पास तो मूली काटने के लिए औजार ही नहीं है। देख मेरे पास नया वाला। अरे बेटा मुझे दे दो। अरे हट बुड्ढे, तेरे पास तो नया वाला भी नहीं है। अरे दादाजी आप रोइए मत, अब मैं आपके लिए एक नया सा बना देता हूँ। पहले मैं इससे लकड़ी ले लेता हूँ और इसको बनाने के लिए पहले इस पे कुछ बना लेता हूँ। इसके पहले ये बनाए, आप अगर अपनी माँ से प्यार करते हैं तो इस चैनल को एक सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर कर ज़रूर जाइएगा। बस मैंने इसको पूरा बना ही लिया है। अब इस पर बस जाली लगाना बाकी है और इस पर जाली में लगा देता हूँ और इस पर कील भी मार देता हूँ जल्दी से, और इसको पेंट भी कर देता हूँ और फिर दादाजी को दे देता हूँ। इसको लेकर तो दादाजी बहुत ज़्यादा ही खुश हो गए और इस पर अपना जल्दी से गाजर छीलने लगे।